थोड़ा यार कौन सा एक चलो मुबारक है। اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. الله لا اله الا هو الحي القيوم. الف لام الله لا اله الا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فاطر السماوات والارض انت وليي في الدنيا والاخره توفني مسلما والحقني بالصالحين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. अल्लाह का दर्द का मामला फरमा, अही के फिर आसान फरमा, मेरे मौला परेशान हालों की परेशानी को दूर फरमा। तो पूरी इंसानी परेशान है अल्लाह, पूरी इंसानी परेशानी को दूर फरमा। अल्लाह जो जो हजरात तिजारत कर रहे हैं, तिजारत की नियत कर रहे हैं, मेरे मौला उनकी तिजारत के अंदर खैर का मामला फरमा। शर से पूरी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा, हलाल रिज़्क़ अता फरमा, जिसके हलाल नसीब फरमा, हलाल कमाई नसीब फरमा। मेरे हराम कमाई से हमारी पूरी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा। मेरे मौला की मजलिस के अंदर जिन हजरात ने जो नियतें की, अल्लाह हर एक की नियत को अपनी बारगाह के अंदर कबूल और मंजूर फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी दुआएं खैर की लाइन से मांगी उनमें हमारा हिस्सा शामिल हाल फरमा। और जिन चीज़ों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी उनसे हमारी भी पूरी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा। मेरा मौला हमें तिजारत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम करने की तौफीक नसीब फरमा। सुन्नत के मुताबिक मेरा मौला तिजारत करना नसीब फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ी मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिक या वर्कशॉप मैकेनिक क्या है? मैकेनिक भी है ना इस साइड से। क्या क्या चीज़ें हैं बताओ ना। सर स्पेयर पार्ट है, मददार सजादे सर हेलमेट है हमारे पास। मैंने बनाया जो मुझको वनु हाव चीज़ क्या क्या छुई अतरेडा हेलमेट पकड़ा इधर स्टील पानी पकड़ा कौन सा वन क्या क्या छुई इथे पे वन वैसे पत वो बाकी है। हमारे पास हेलमेट है, टेल बोर्ड की है सर हमारे पास हेलमेट, वेगा की है, वेन्यू की है सर हमारे पास, ब्रांड है हमारे पास। इसका स्पेयर पार्ट भी सर मिल जाएगा, अगर इसमें रिप्लेसमेंट भी कुछ करनी होगी सर सब कुछ मिल जाएगा हमारे पास। लेग गार्ड मिल जाएंगे बुलेट के साथ हमारे पास, बैटरियाँ मिल जाएंगी हमारे पास सर, हर आइटम मिल जाएगी सर हमारे पास। एसेसरीज का हर कोई बुलेट का हर किसी गाड़ी का एसेसरीज मिल जाएगा सर, बाइक का। सिर्फ बाइक का कि मारुति वगैरह से? नहीं खाली बाइक है सर। ये टायर शेयर भी हमारे पास है। जो आप भी हो ये इनका लड़का है। चलो अच्छी चीज़ है, ये ज़रूरत है बस ज़रूरत है। यहाँ पे स्पेयर पार्ट अच्छे क्वालिटी में मेंटेन करो और जेन्युइन जो चीज़ है वो बेचो ताकि लोगों को धोखा ना लगे। और इसमें प्रॉफिट भी होता है, बट प्रॉफिट कम हो लेकिन जेन्युइन चीज़ क्वालिटी चीज़ मेंटेन करो। क्वालिटी मैकेनिक और क्वालिटी जो स्पेयर पार्ट्स हैं यहाँ अवेलेबल है नहीं, उसके लिए आप कोशिश करो अच्छा प्रोवाइड करो सर्विस लोगों को, अच्छे मैकेनिक रखो ताकि लोगों को जहाँ से जम्मू जाना पड़ रहा है। तो इसमें चलो आपको एक बार ब्रांड बन जाएगा आपका, कुछ आपको फ़ायदा भी होगा। जितना मेहनत करोगे उतने पैसे मिलेंगे। आप पहले ही प्रॉफिट के चक्कर में जो इसको आप डुप्लीकेट बेचते तो हो जाता है, इसलिए पहले क्वालिटी मेंटेन करो। थैंक यू।